لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق الحمد لله والصلاة على أهلها لي خمسة نطفي بهم حر الوباء الحاطمة المصطفى والمرتضى وابناهما والفاطمة ولعنة الدائمة على أعدائهم وغاصب حقوقهم أجمعين من يوم عداوتهم إلى قيام يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفرقان الحميد وقوله الحق بالحق بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياتي ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين أما بعد الحمد لله جل جلاله وحده لا شريك لم يلد ولم يولد وہ اللہ جس اللہ کی تعریف میں مولائے کل امیر المومنین حیدر کرار علی ابن ابی طالب علیہم الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ اے اللہ جیسا اللہ مجھ علی کو چاہیے تھا تیری صورت مل گیا جیسا اللہ مجھ ابن ابی طالب کو چاہیے تھا تیری صورت مل گیا اب جیسا بندہ تجھے چاہیے ہے مجھے بنا دے وہ اللہ جس کی تعریف اور تمجید میں میرے ساتویں امام باب الحوائج حضرت امام موسیٰ القاظم علیہم الصلاۃ والسلام ارشاد فرما رہے ہیں پروردگار میں معصیت کار نہیں ہوں اس لیے کہ میں نے تجھے واحد جانا میں گناہگار نہیں ہوں میں تیری وحدانیت کا اقرار کرنے والا ہوں میں نے وہ گناہ نہیں کیا جس گناہ پر تیرا عذاب دو چند ہو جاتا ہے تیرا عذاب بڑھ جاتا ہے وہ اللہ جس جل جلالہ نے ہم اور آپ کو پاک آغوش میں اتارا پاک والدین کے سائے میں رکھا پاک ترین تربیت دی وہ اللہ جس نے ہماری ہدایت خود بھی کی اور اس کے بعد ایسے پاک دامن کے حوالے ہمیں کر دیا ہدایت کے لیے کہ جس دامن کی شان میں اتنا ہی کافی ہے کہ اللہ نے اس عظیم ترین پھیلے ہوئے دامن کو رحمت للعالمین محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے عنوان سے پہچنوایا وہ عظیم ترین نبی کس میں طاقت تھی کہ وہ اپنی مرضی سے پیدا ہو جاتا اللہ کی مرضی ہوئی عقل سب کو برابر کی دی اور اس کے بعد ایسا ہادی اور رہنما معین کر دیا کہ یکجا ہوا تو آخری نبی اور پھیل گیا تو 14 معصومین میں کھل کر سامنے آ گیا صلی علی محمد و آل محمد عظیم ترین نبی کے جس کی نبوت کا اقرار کیے بغیر کوئی نبی نبی نہیں بنا کوئی ولی ولی نہیں بنا کوئی قطب قطب نہیں بنا کوئی اوتاد اوتاد نہیں بنا تو پھر اس نبی کی نبوت کو قبول کیے بغیر انسان انسان کیسے بن جائے اس آخری نبی کی عجیب شان بیان کی جو کرنا اللہ کو تھا وہ
اعضائے رسالت سے انجام دلوایا. کام اللہ کا تھا اپنے نبی سے کروایا, جو کہنا اللہ کو تھا وہ اپنے نبی سے کہلوایا. ایک جگہ ارشاد کیا, وما رمیت اذ رمیت ولکن اللہ رما. اے نبی, یہ جو دشمنوں پر تم نے کنکریاں ماری ہیں, جو پتھر مارے ہیں, یہ تم نے نہیں مارے نبی, ہم نے مارے ہیں. فعل رسالت معاب فعل الہی. اور ایک جگہ سورہ نجم ارشاد فرمایا, وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى, کہ میرا نبی وہ ہے کہ جو اپنی مرضی سے کوئی نطق کلام نہیں کرتا. ہم جو کہتے ہیں, ہم جو نازل کرتے ہیں, اسے ہمارا نبی دہراتا ہے. فعل نبی فعل الہی, قول نبی قول الہی. اور وہ آخری نبی کہ جس کی وجہ سے یہ دین دنیا آخرت, یہ تھلکتا سمندر, یہ چمکتا سورج, یہ مہتاب, یہ بہترین کشتیاں, یہ تمام دنیا کے اندر نعمات نازل کرنے کے لیے قسم کھائی, وعزتی وجلالی انی ما خلقت سماء مبنیہ ولا ارض مدحیہ ولا قمر منیرہ ولا شمس مضیئہ ولا فلک یدور ولا بحر یجری الا فی محبتکم. اے نبی, تم اور تمہارے اہل بیت کی خاطر ہم نے یہ سب کچھ بنایا. جس نبی کے لیے سب کچھ بنا, اس نبی نے کہا شعبان مجھ آخری نبی کا مہینہ ہے. کیا عجب شان ہوگی اس ماہ شعبان کی کہ وہ آخری نبی جس کے لیے دین دنیا آخرت, جس کے لیے تمام نعمات ازلی و ابدی جل جلالہ نے خلق کی, اس نبی نے فرمایا شعبان مجھ آخری نبی کا مہینہ ہے. کیا بلندی عطا کر دی اس ماہ مبارک شعبان کو کہ اسے, یعنی سیدھا اور سادہ سا جملہ ہے, بہت آسانی سمجھ میں آ جائے گا. ماہ مبارک رمضان اللہ کا مہینہ ہے. رمضان کے مہینے میں ہر انسان اللہ کا مہمان ہوتا ہے. تو جو ہے ماہ رمضان میں ہر شخص, ہر مؤمن اللہ کا مہمان, اس لیے کہ رمضان اللہ کا مہینہ ہے. اچھا, اور اس پر اللہ کی عطا حضرت انسان پر یہ ہے کہ ماشاءاللہ مختلف اوقات میں دسترخوان حضرت امام حسن مجتبی علیہ الصلاۃ والسلام, صلی علی محمد و آل محمد. پھر ایک موقع آتا ہے دسترخوان حضرت صادق آل محمد امام جعفر الصادق علیہ الصلاۃ والسلام. پھر ایک موقع آتا ہے دسترخوان حضرت ایک ایک معصوم سے منسوب کر کے اپنے گھر میں اپنے پاک اور حلال رزق کو مؤمنین کے لیے دسترخوان پر بچھا کر اسے منسوب کیا جاتا ہے معصومین سے, خود سے ہم انسان معصومین کے نام پر دسترخوان بچھا کر, اور یقین رکھتے ہیں کہ معصومین ہمارے مہمان ہوں گے. وہ انسان کتنا عظیم ہو جاتا ہے جو پورے ایک مہینے اللہ کے آخری نبی کا مہمان ہوتا ہے. پورا ایک مہینہ اللہ نے رمضان کا اپنا رکھا. رمضان میرا مہینہ ہے, رمضان میں انسان میرا مہمان ہوتا ہے. ماہ شعبان کو اللہ کے آخری نبی نے فرمایا میرا مہینہ, یعنی ماہ شعبان میں ہر ایک ایک مؤمن اللہ کے نبی کا مہمان ہوتا ہے. کہاں ہم گھروں پر دسترخوان بچھا کر معصومین علیہ السلام کو دعوت دیتے ہیں, کہاں ہم اپنے گھروں میں حدیث قصہ کی تلاوت کر کے اور ذکر معصومین کر کے چہردہ معصومین علیہ السلام کو دعوت دیتے ہیں, کہاں خود اللہ کا نبی پورے ایک مہینے ہمیں مہمان رکھ لے. کیا ہم ماہ شعبان کی فضیلت ہے. صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرجہ. اگر باقاعدہ کہہ کے کہا گیا کہ محمد و آل محمد پر صلوات ہو, تو پھر کم سے کم اس فضا میں کہ جو غازی سرکار کے علم کے پھریرے سے معطر ہے, بلند آواز سے ہونا چاہیے صلوات. مل کے صلوات بھیجے محمد و آل محمد. ماشاءاللہ علیکم, اللہم صلی علی محمد و آل محمد. اللہ کے نبی نے ہم اور آپ کو پیغام دیا کہ یہ ماہ شعبان مجھ آخری نبی کا مہینہ. میں ازبر زبانی
30 मिनट 40 मिनट बेअनवान दर्स इसी माह शाबान पे बोल सकता हूँ, मगर पिछले साल से एक असातिज़ा से नया दर्स लिया है कि हम साथ साथ उन कुतुब की तरफ भी रागिब करें जिन कुतुब के ज़रिए हम तक हकीकत पहुँची, और उन उलामा की तरफ रगबत का इजहार करें जिन उलामा ने दिन रात एक करके हमें हकीकत पर मबनी फ़ज़ाइल मासूमीन और फ़ज़ाइल अय्याम माह और फ़ज़ाइल माह साल हम तक पहुँचाए। शेख अब्बास कुमी अपने वक्त का एक अजीम मुहद्दिस, अपने वक्त का एक अजीम आलिम, वो जिसने एक तवील उम्र मुस्तनद तरीन अहादीस के लिए वक्फ की और उन्हें जमा करके किताबी शक्ल दी, किताब मफातीहुल जिनान। जिनान जमा है जन्नत की, जन्नतें, मफातीह जमा है मिफ्ताह की, मिफ्ताह कहते हैं चाबी को, जन्नत की चाबियाँ। जो हम कहते हैं फला दिन नहस है, फला दिन गैर नहस है, फला दिन साद है, फला दिन गैर साद है, जो हम कहते हैं वो घंटा हमारे लिए बहुत बुरा गुजरा, वो मिनट हमारे लिए बहुत गुजरा, गलत कहते हैं। अगर हम शेख अब्बास कुमी की इस मफातीहुल जिनान को पढ़ना शुरू कर दें एक एक सफ़र रोज़, तो हमसे बड़ा औकात का आलिम कौन सा वक्त किस मासूम से मंसूब है, और अय्याम का आलिम कौन सा दिन किस मासूम से मंसूब है, और माह का आलिम के कौन सा महीना किस मासूम से मंसूब है, हमसे बड़ा आलिम कोई नहीं होगा। शर्त क्या है इस किताब मुस्तताब मफातिहुल जिनान कि जिसके लिए उलमा आलाम ने, उर्दूदान उलमा ने नहायत मेहनत की, और अल्लामा मुफ्ती जाफर हुसैन साहब अल्लाह मकामहू ने और अल्लामा अख्तर अब्बास साहब प्रिंसिपल लाहौर के जामिया के प्रिंसिपल ने, और उसके बाद बेहतरीन सलीस और प्यारी उर्दू में हजरत अल्लामा शहीद, इतराज़ नहीं कीजिएगा, जवाब है मेरे पास, अल्लामा शहीद ज़ीशान हैदर जवादी अल्लाह मकामहू। शहीद क्यों कहा? वो शख्स जो सुबह आशूर फर्श अज़ा पर मिंबर पे मजलिस पढ़े और फिर अपने जद को पुरसा देते हुए सीने पर मातम करता हुआ और सफ में खड़ा हुआ, मातमियों की सफ में खड़ा हुआ और जान इश्क अहले बैत में अल्लाह के हवाले कर दे, शहीद नहीं है तो और क्या है? अल्लाह के नबी ने कहा जो हमारी मोहब्बत में मर जाए, बिस्तर पे मर जाए, शहीद है। ये तो एक अमल करते हुए जुदा हुए। अल्लामा ज़ीशान जवादी की बेहतरीन सलीस और हमारा आपकी समझ में आ जाने वाली उर्दू इस ज़माने में, इस ज़माने में जिसके मुतरिफ काफ़ी उलमा हैं, बड़े बड़े उलमा, मैं इस्तिफादा करूँगा इस किताब से, तहरीर पढ़ूँगा बुज़ुर्गों के लिए नहीं कि बुज़ुर्ग माशाल्लाह बुज़ुर्ग हैं और अल्हम्दुलिल्लाह बेहतर वाकिफ़ हैं मुझसे, उस नौजवान तबके के लिए कि जो मफातीहुल जिनान को मफातीहुल जिना कहता है, जिना जिना नहीं है, मफातीहुल जिनान है। इसमें हर महीने के फ़ज़ाइल और हर महीने के अय्याम के मखसूस आमाल दर्ज हैं, और काश के हमें ये सआदत मिलती रहे कि हम अपने मोबाइल पर जो पैकेजेस लेते हैं उन पैकेजेस में दो दिन में नहीं, तीन दिन में ही सही एक हदीस मफातीह से लिखकर या नहजुल बलागा से लिखकर और उसे फॉरवर्ड करें, ताकि हमें पता चले कि हमने भी कुछ मेहनत करके पहले खुद अमल किया और फिर आगे बढ़ाया। फजीलत माह शाबान और उसके बाद उसके आमाल ज़िमनन इसमें हजरत शेख अब्बास कुमी अलैह मकामहू ने नहायत मेहनत करके और इसे हम तक पहुंचाया, जिसका तर्जुमा उर्दू में तर्जुमा अल्लामा ज़ीशान जवादी साहब का मेरे हाथ में है। फरमाते हैं जानना चाहिए कि शाबान वो अजीम महीना है जो हजरत खातम अल मुरसलीन रहमत लिल आलमीन मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद के नाम से मंसूब है, नाम से मंसूब है। तो अगर महीना नाम से मंसूब है तो क्या मतलब है इसका? अजीब अहादीस हैं, अजीब रिवायत हैं, अजीब फ़ज़ाइल हैं इसमें, है मौजूद मेरे जहन में है, लेकिन इबारत इसलिए पढ़ रहा हूँ कि हमें एक गलगला उठे कि हम भी जो है वो मफातीह में पढ़ें कि क्या लिखा है।
फरमाते हैं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस महीने में रोज़े रखते और इस महीने के रोज़ों को माह रमज़ान के रोज़ों से मुतसिल कर देते हैं। अक्सर मसाजिद में, यहाँ मुझे इत्तेफाक से आज नज़र नहीं आया, वरना अक्सर मसाजिद में नमाज मगरिब के बाद बहुत से बुज़ुर्ग और उसमें कुछ इलाकों में जवान तबका नमाज मगरिब के बाद जब मौलाना मोहतरम दुआ पढ़ा देते हैं तो फिर वो करीब में जाकर रोज़ा इफ्तार करते हैं और फिर आकर नमाज ईशा में शामिल होते हैं। अक्सर मसाजिद में है सिलसिला, यहाँ इत्तेफाक है या मेरी नज़र नहीं पड़ी, वरना बहरहाल सादात का मोहल्ला है, मोमिन का मोहल्ला है, और वो भी अल्लाह के नबी की तासी में शाबान के रोज़ों को रमज़ान से, रजब के रोज़ों को शाबान से मिलाते हैं। इस बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि शाबान मेरा महीना है, और जो शख्स इस महीने में एक रोज़ा रखे तो अल्लाह के नबी ने फरमाया जन्नत उसके लिए वाजिब है। सलावात का मकाम है, बाबा बुलंद सलावात भेजे मोहम्मद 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 आजिल फरजहम। कोई ऐसा बड़ा अमल नहीं है, कोई ऐसी मुश्किल नहीं है। हाँ, एक दिल जली बात कह दूँ, कराची में स्ट्राइक्स बहुत होती हैं, नतीजतन हम घरों पर रहते हैं, रोज़ाना कोई ना कोई मसला होता है। तो अगर हम इस माह रमज़ान, माह शाबान में उन दिनों को नज़र में रखें कि किन दिनों में छुट्टियां होती हैं, मसलन अब दो दिन की सीएनजी की छुट्टी है, क्या करेंगे सीएनजी की छुट्टी में? ज़ाहिर है जो साहिब कार हैं वो बरसरे कार नहीं जाएंगे, गाड़ियां उनकी घरों पर खड़ी हैं। जब वो अफराद के जो ज़रा चल फिर कर रोज़ी कमाते हैं वो ज़रा रुक जाएंगे, इसलिए कि सीएनजी नहीं है। तो ये हमें मौका दिया जाता है मिन अल्लाह के इस खाली दिन में कोई अमल कर लो, कितना अच्छा हो कि हम अल्लाह के नबी की तासी में इस महीने में उनके मेहमान होते हुए रोज़ा रखकर कलब अकदस से रिसालत में आपको खुश कर दें, बेहतरीन अमल है। हजरत सादिक आले मोहम्मद इमाम जाफर सादिक अलैहिम अफ़ज़लुस्सलातु वस्सलाम सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद फरमाते हैं कि जब माह शाबान का चांद नमूदार होता तो हज़रत इमाम चहरुम अलैहिस्सलाम तमाम अस्हाब को जमा करते और फरमाते, ऐ मेरे अस्हाब, जानते हो ये कौन सा महीना है? ये शाबान का महीना है। और अल्लाह के नबी फरमाते थे कि ये शाबान मेरा महीना है, ताकीद दर ताकीद इस हदीस पर, शाबान मेरा महीना है। बस अपने नबी की मोहब्बत और खुदा की कुर्बत के लिए इस महीने में रोज़े रखो। लीजिए साहब, मेरे नज़दीक मेरे अकायद के तहत जैदी और आबदी सादात के लिए एक ताकीद भी आ गई, जाफरी सादात के लिए एक ताकीद भी आ गई। अगर हम ये कहें कि हज़रत इमाम सज्जाद से मंसूब हैं तो फिर मेरे जद ने, मैं अगर जैदी हूँ या अगर आबिदी कहलाता हूँ, मेरे जद ने ताकीद की है कि इस महीने में अल्लाह के नबी की तासी में, अल्लाह के नबी की मोहब्बत में और अल्लाह की कुर्बत के लिए रोज़ा रखो। तो मैं इस महीने में अपने जद इमाम चहरुम के इस हुक्म की पाबंदी करते हुए एक रोज़ा रखता हूँ। जानते हैं इसका नतीजा क्या है? हमने तो एक बात कर दी, जानते हैं नतीजा क्या है? नतीजा इसका यह है कि अल्लाह के सज्जाद इमाम की भी हुक्म की पाबंदी एक, उधर से सवाब भरपूर, फिर अल्लाह के नबी की मोहब्बत में इस अमल की पाबंदी, अल्लाह के नबी की तरफ से भी अभी एक आगे बहुत अजीब हदीस है, बहुत अजीब हदीस है, इंशाल्लाह आप लोगों के कुलूब और ज़्यादा खुश होंगे, वैसे खुश हैं और ज़्यादा खुश होंगे। अल्लाह के नबी की खुशी के लिए आपने रोज़ा रखा, उनकी तरफ से इस माह शाबान में एक ख़ास फजीलत, और फिर क़ुर्बत इलाही के लिए रोज़ा रखा, तो ये तीसरी फजीलत दर फजीलत दर फजीलत। तो फिर अल्लाह कहेगा कि अच्छा, तुमने मेरे भेजे हुए इमाम और मेरे भेजे हुए आखिरी नबी की मोहब्बत में मेरी क़ुर्बत के लिए अमल किया, लो हम तुम्हारे नाम जन्नत करते हैं, सलावात भेजे मोहम्मद। बारगाह रब ये है, बारगाह रब ये है। फरमाया, जिसने अपने नबी की मोहब्बत और खुदा की कुर्बत के लिए इस महीने में रोजे रखो, उस खुदा की कसम के जिसके कब्जे कुदरत में अली इब्न अल हुसैन अलैहिम अफ़ज़लुस्सलाम की जान है, मैंने, इमाम चहरुम ने फरमाया, मैंने अपने पिदर बुजुर्गवार फरजंद ज़हरा सैयद शुहदा अलैहिस्सलाम से ये सुना कि वो फरमाते थे कि मैंने अपने बाबा अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम से सुना। इमाम चहरुम ने फरमाया मैंने अपने बाबा तीसरे इमाम से, उन्होंने फरमाया मैंने अपने बाबा पहले इमाम से सुना।
جو شخص محبت رسول اور تقرب خدا کے لیے شعبان میں روزہ رکھے, خدا کی قربت کے لیے اور حب رسالت کے لیے ماہ شعبان میں روزہ رکھے, تو اللہ تعالیٰ اسے اپنا تقرب عطا کرے گا. اللہ اپنا تقرب عطا کرے گا. دیکھیے یہ طے ہے کہ اللہ ہر لحظہ ہر انسان کی شہرت سے بھی نزدیک ہے. اقرب الیل اقرب من حبل الورید. حبل ورید کیا ہے؟ یہ شہرگ. اللہ نے کہا کہ میں ایک ایک بندے کی شہرگ سے بھی زیادہ اس کی سوچ سے پہلے جانتا ہوں کہ یہ کیا سوچے گا. خالق ہے ہمارا, فضل شریک ہے. تو اللہ تو ہر لحظہ ہم سے نزدیک ہے. انسان کب اللہ سے نزدیک ہے؟ انسان کب اللہ سے نزدیک ہے؟ انسان کے اللہ سے تقرب یعنی قریب ہونا, نزدیک ہونا. انسان کے اللہ سے تقرب کے لیے اللہ کے نبی نے بہترین حکمت ماہ مبارک شعبان میں اس کی خاطر روزہ رکھنے کو قرار دیا. کہاں ہے ذہن؟ درس کو درس نہ سمجھیں, درس کو محبت میں اور سمجھ کے سننے کی کوشش کریں گے تو مزہ آئے گا. درس وہ والا درس نہیں ہے کہ جس درس میں جو ہے وہ ہم بالکل ہی نہیں. اللہ ہر لحظہ ہر انسان کے قریب ہے. انسان کب اللہ کے قریب ہے؟ ایک صورت تو موجودہ, ایک صورت ہے, ایک صورت ہے باقاعدہ روزانہ کے لیے, روزانہ ایک صورت ہے ہمارے پاس. لیکن اس ماہ شعبان مبارک کی فضیلتوں میں سے ایک فضیلت یہ ہے کہ اللہ کے نبی کہ اللہ کے بھیجے ہوئے نور, چوتھے امام نے فرمایا میں نے اپنے بابا, تیسرے امام سے سنا انہوں نے فرمایا میں نے اپنے بابا, پہلے امام سے سنا کہ انہوں نے فرمایا کہ میں نے اللہ کے نبی سے سنا, آپ نے فرمایا جو اس ماہ رمضان میں مجھ آخری نبی کی محبت میں, کہ شعبان ان کا مہینہ ہے, اور اللہ کے تقرب کے لیے روزہ رکھے تو اللہ اس کے نزدیک ہو جاتا ہے. نہیں نہیں, جملہ واضح نہیں ہوا. اللہ تو ہماری شہرگ سے نزدیک ہے. ہم کب نزدیک ہو سکتے ہیں؟ شعبان میں اللہ کی خاطر روزہ رکھ کر ہم اس کے قریب ہو سکتے ہیں. روزہ ہم رکھیں گے اللہ ہم سے قریب ہوگا, اس کا معنی یہ نہیں کہ اللہ قریب ہوا. روزہ ہم رکھیں گے اللہ کی قربت کے لیے, اس کا معنی یہ کہ ہم اللہ سے قریب ہو گئے. یہ توجہ. آئیے دوسرا جملہ لیجئے. اللہ جل جلالہ ہر لحظہ ہر انسان سے نزدیک ہے. سوال کیا سید الساجدین امام زین العابدین علی ابن الحسین علیہم السلام سے, فرزند زہرا فرمائیے اللہ تو ہر لحظے انسان ہر انسان سے نزدیک ہے. کوئی بھی انسان ہو اللہ اس کے نزدیک. یہ انسان کب اللہ کے نزدیک ہے؟ فرمایا جب انسان سجدے میں ہوتا ہے تو سب سے زیادہ اللہ سے نزدیک ہوتا ہے. آسان اور مکمل حل. جب انسان سجدے میں ہوتا ہے تو اللہ سے سب سے زیادہ نزدیک ہوتا ہے. ایک وہ موقع ہے سجدے میں میں گیا اللہ تو مجھ سے نزدیک ہے. سجدے میں میں گیا میں نے اللہ کی خاطر سجدہ کیا تو اللہ قریب ہوا. اس کا مطلب یہ نہیں کہ اللہ قریب ہوا, اس کا مطلب یہ ہے کہ مجھے اللہ نے توفیق دی, میں اپنے اختیار سے سجدے میں چلا گیا. میں اپنے اختیار سے سجدے میں چلا گیا. میں نے باقاعدہ ایک پہلے سے ایک پلاننگ کی, مسجد جاؤں گا, وضو کروں گا, سجدے کا اٹھاؤں گا, خاک کربلا پہلے تلاش کروں گا, اس کے بعد جاؤں گا جو خالی جگہ ہوگی وہاں پر کھڑے ہو کر میں ادب اور احترام سے حالت وضو میں سجدے میں جاؤں گا. یہ میں جو آیا یہ میں در حقیقت میں نہیں ہوں, یہ تو اللہ ہے جو مجھے یہ عمل توفیق دے رہا ہے اس عمل کی. لیکن کوشش میری کامیابی اللہ کی اسے کہتے ہیں. کہاں ہیں ذہن آپ لوگوں کے؟ کوشش ہم کریں گے کامیاب اللہ کرے گا اسے کہتے ہیں. ہم سجدے میں چلے جاتے ہیں تو در حقیقت وہ تو ہے ہی ہے نزدیک. ہم اپنے اختیار سے اس کے نزدیک ہوتے ہیں تو وہ ہمیں اور اپنے سے قریب کر لیتا ہے. ماہ شعبان کے فضائل میں سے ایک فضیلت یہ ہے کہ اگر ہم اس ماہ شعبان میں اس قول کے تحت میں اس حدیث مبارک کے تحت میں ایک روزہ رکھتے ہیں تو ہم یہ روزہ رکھ کر اپنی طاقتوں کو اپنی ذات پر استعمال کر کے ہم اللہ کے نزدیک ہو جاتے ہیں. اللہ قرب عطا کرے گا یعنی انسان اللہ کے قریب ہو جائے گا. بات واضح ہے؟ ہاں. دوسری مثال دے دوں, شاید نوجوان طبقہ نہ سمجھے. کان یوں پکڑیں یا یوں پکڑیں؟ پکڑا کان جاتا ہے. ہم کوشش کریں تو ہم اپنی کوشش سے اللہ کے نزدیک ہوں گے, اور اگر ہم کوشش نہ بھی کریں اس سے جتنا بھی بھاگتے رہیں وہ ہر لحظے ہم سے نزدیک ہے, وہ ہر لحظے ہم سے نزدیک ہے. فرمایا
قیامت کے دن اس ایک روزے کی فضیلت, اس نیت سے ماہ شعبان میں ایک روزے کی فضیلت, قیامت کے دن اس کو عزت و حرمت ملے گی اور جنت اس کے لیے واجب ہو جائے گی. صاحب یہ دوسری مستند ترین حدیث ہم تک پہنچ گئی کہ جو ماہ شعبان میں روزہ رکھ لے اس کے لیے یہ فضیلتیں ہیں کہ روز قیامت اسے عزت ملے گی. یہاں کسی کو عزت ملے تو آپ کیسے دوسرا احترام کر رہا ہوتا ہے ایک فرد کا, آپ جب اس کو اس کا احترام کرتے ہوئے دیکھتے ہیں آپ خود بخود اس کا احترام کرنے لگتے ہیں یا نہیں, یا نہیں آپ اوہ کر کے نکل جاتے ہیں, نہیں آپ اگنور کر کے نکل جاتے ہیں, نہیں آپ دیکھتے ہیں یہ شخص اس کو رسپیکٹ دے رہا ہے تو میں بھی رسپیکٹ دوں, ضرور اس میں کچھ ہے. اگر روز قیامت خود آپ کو رسپیکٹ دی جانے لگے اس عالم محشر میں ماہ شعبان میں اپنے اختیار سے ایک روزہ رکھ لینے پر, ہاں اس میں کوئی یہ نہ کہے کہ پھر وہ واجب روزہ تھا میرا تو میں مستحب کیسے رکھ سکتا ہوں, نہیں صاحب آپ ماہ شعبان میں نیت کیجئے مالک ماہ شعبان کی فضیلتوں کو حاصل کرنے کے لیے مجھ پر فراہم ایک روزہ باقی بھی ہے واجب ہے وہ روزہ رکھتا ہوں, اختیار تیرے پاس ہے, تو اس میں واجب تو قبول کرے گا ہی کرے گا کہ تو نے توفیق دے دی میں نے واجب کیا اور اس ماہ شعبان کی فضیلت بھی مجھے چاہیے, تو آپ کیا سمجھتے ہیں اللہ فضیلت نہیں دے گا؟ آپ کیا سمجھتے ہیں اللہ کے پاس کمی ہے کسی چیز کی؟ شیخ نے صفوان جمال جناب صفوان جو اونٹوں کا کاروبار کرتے تھے اور میرے چھٹے امام حضرت امام صادق علی محمد جعفر الصادق علیہ السلام صلوات کھل کے پڑھ لیا کریں تو ذہن اور کھل جاتا ہے. امام کے بہت قریبی صحابی, یعنی ایسے صحابی کہ ایک مرتبہ میرے چھٹے امام نے کہا کہ صفوان تم میرے دشمن کے مددگار ہو رہے, منصور دوانیقی کے مددگار ہوتے ہو. صفوان جمال نے عرض کی ابن رسول اللہ میں کیسے منصور دوانیقی کا مددگار ہو جاتا ہوں؟ فرمایا تم اپنے اونٹ اسے کرائے پر دیتے ہو. منصور دوانیقی عباسی خلیفہ, صفوان جمال اونٹوں والے تھے, بہت اونٹ تھے ان کے پاس, یہ اونٹ کرائے پر دیتے تھے جیسے اب اس وقت گاڑیاں کرائے پر ملتی ہیں, اور وہ منصور دوانیقی ان اونٹوں کے ذریعے تجارت کرتا تھا. امام علیہ السلام نے فرمایا صفوان تم ہمارے دشمن کے مددگار ہو رہے ہو, بات سمجھیے گا بلا وجہ نہیں ہے, صفوان تم ہمارے دشمن کے مددگار ہو. فرمایا مولا کیسے؟ کہا تم اپنے اونٹ اسے کرائے پر دیتے ہو, وہ اس سے تجارت کرتا ہے اور تجارت کا مال ہماری شان کے خلاف استعمال کرتا ہے. جملہ کہوں, بہت بہت سوچیے اس حدیث کو, بار بار سوچیے. ایک غیر ہمیں ایک میسج سینڈ کرتا ہے, میسج ہوتا ہمارے خلاف ہے, ہم اس کو اور اپنوں میں سینڈ کر کے اس کے مددگار ہو جاتے ہیں. نہیں سمجھ رہا نوجوان طبقہ, نہیں سمجھ رہا جوانان, ہم اسی کے میسج کو فارورڈ کر کے اس کے مددگار ہو رہے ہوتے ہیں, مال ہمارا ہوتا ہے مدد اس کی کر رہے ہوتے ہیں. امام نے ناراضگی کا اظہار کیا ہے اس پر. صفوان جمال علیہ السلام نے جب یہ جملہ سنا اسی لہجے اپنے سارے اونٹ بھیج دیے, کہا نہ رہے گا بانس نہ بجے گی بانسری, صلوات بھیجے محمد و آل محمد. صفوان جمال سے روایت کی ہے کہ حضرت امام صادق آل محمد علیہ السلام نے فرمایا اپنے قریبی لوگوں کو ماہ شعبان میں روزے رکھنے پر آمادہ کرو. امام علیہ السلام نے کیا فرمایا؟ اپنے قریبی دوست بھی ہیں, رشتہ دار بھی ہیں, بیوی بچے بھی ہیں, شوہر بھی ہے, بھائی بہن بھی ہیں, والدین بھی ہیں, محبت سے پیار سے یہ پیغام ان تک پہنچا دو, ماہ شعبان میں روزے کی فضیلت یہ ہے. ایس ایم ایس بنایا اور اس کو بھیجا کر ہم نے وائلنٹ کہاں بھیج دیا. اس وقت کیا زیادہ استعمال ہو رہا ہے نیٹ پر, کیا استعمال کر رہے ہیں جوان اس وقت؟ جو کچھ بھی ہوتا ہے جیسی بھی رپورٹ ہوتی ہے اس کو اٹھا کر سیدھا سیدھا کہاں دے دیتے ہیں کہ پھر وہ پوری دنیا میں ایک وقت میں 41 لاکھ افراد دیکھ رہے ہوتے ہیں. جزاک اللہ. فیس بک سیدھا سیدھا, کوئی بھی مسئلہ آیا کوئی ان کی سمجھ میں آیا نہیں آیا, انہوں نے سیدھا اس کو ڈاؤن لوڈ کر دیا فیس بک پہ. اب وہ پوری دنیا دیکھ رہی ہے کہ صاحب کراچی میں شیعہ جو ہے وہ فلاں جگہ جلوس میں آپس میں لڑ رہے تھے. غلط ہے, ضرورت نہیں ہے اس کی.
मददगार होना। तो ने फरमाया अपने करीबी लोगों को माह शाबान में रोजे रखने पर आमादा करो। मैंने अर्ज किया इसकी फजीलत क्या है, फरमाया अल्लाह के नबी जब शाबान का चांद देखते तो आपके हुक्म से एक मनादी ये निदा करता। बहुत बहुत एहतियात के साथ इस हदीस को सुनिए बहुत समझ कर कि सफवान जमाल ने जब सवाल किया साजिद आले मोहम्मद से कि मौला फरमाइए इस शाबान में फजीलत क्या है, तो आपने फरमाया कि अल्लाह के नबी जब चांद देखते थे माह शाबान, माह कहते हैं चांद को, शब अव्वल के चांद, माह शाबान देखते तो आपके हुक्म से एक निदा करने वाला निदा करता, एक ऐलान करने वाला ऐलान करता, आपके हुक्म से एक फर्द घर से बाहर निकल जाता और जाकर ऐलान करता, ऐ अहले मदीना मैं रसूल खुदा का नुमाइंदा हूँ। और उनका फरमान है कि शाबान मेरा महीना है, खुदा की रहमत हो उस पर जो इस महीने में मेरी मदद करे। बहुत एहतियात से सुनिए हदीस को जाने गिरामी, बहुत एहतियात से, अल्लाह उसकी मदद करे जो इस महीने में, अल्लाह उस पर रहमत करे जो इस महीने में मेरी मदद करे। जिसे अल्लाह का नबी दुआ दे दे कि तुम पर अल्लाह की रहमत हो, वो क्या होगा? जिसे अल्लाह के नबी कह दें तुम पर अल्लाह की रहमत हो, वो मालूम है क्या होगा? वो हमारे यासिर होगा, वो जनाब फिजा होंगी, वो मीसा में तम्मार होंगे, वो कंबर होंगे, वो सलमान मोहम्मदी होंगे, जाबिर इब्न अब्दुल्लाह अंसारी होंगे। इसे अल्लाह के नबी फरमा दे तुम पर अल्लाह की रहमत हो, वो क्या फरमाया? मैं अहले मदीना मैं अल्लाह के नबी का नुमाइंदा हूं, और अल्लाह के नबी का फरमान यह है कि शाबान मेरा महीना, अल्लाह उस पर रहमत करे जो इस महीने में मेरी मदद करे। नबी अल्लाह को किसी की मदद की जरूरत? इसका मददगार अली इब्न अबी तालिब हो, उसे किसी मदद की जरूरत नहीं। हम और आपको खुसूसियत दे रहे हैं, हजरत इंसान को जो नाम लेवा है मासूमीन अलैहिस्सलाम की, उनको खुसूसियत दे रहे हैं, उन तक पैगाम पहुंचने। देखिए कहां 1400 साल पहले एक मनादी की निदा करना, और कहां 1431 हिजरी में माह शाबान में आप लोगों का इस हदीस को सुनना। पढ़िए आपने, कई मरतबा सुनी, कई मरतबा पढ़ी, आज फिर सुनना। यानी नबी का पैगाम मुसलसल है मौजूद, यानी नबी मौजूद है, ये नहीं कि वो एक मफरूज है, नबी मौजूद है, कुरानी कह रही है नबी मौजूद है, और अल्लाह के नबी की जानिब से एक ऐलान करने वाला भी ऐलान कर रहे थे अल्लाह की रहमत उस पर जो इस महीने में मेरी मदद करे। मदद मांगी अल्लाह के नबी ने, मदद मांगी, मदद करे। मदद करे से मुराद क्या है? मदद करे से मुराद ये है कि रोजा रखे। फजीलत पहुंच रही है या खाली रोजा रोजा ही समझ में आ रहा है? फजीलत पहुंच रही है या खाली नबी नबी ही समझ में आ रहा है? तीन फजाइल दोहरा दिए हैं, और ये चौथी फजीलत है कि अल्लाह के नबी की जानिब से ये दुआ है माह रमजान माह शाबान में रोजा रखने वाले के लिए। फजीलत उसकी ये है कि अल्लाह के नबी की दुआ है उसके लिए कि अल्लाह तुझ पर रहमत करे, तूने रोजा रख कर मेरी मदद की। लोगों ने कहा अल्लाह के नबी की मदद कैसे करें? कहा रोजा रखे, रोजा रखे। अभी हम एक ही बहस में हैं, तफसीली बहस है, लेकिन वक्त अल्लाह के नबी ने कहा मेरी मदद कैसे होगी? मेरी मदद माह शाबान में रोजा रखने से। सफवान फरमाते हैं कि इमाम अलैहिस्सलाम के इरशाद है कि मौलाए कायनात ने फरमाया जब से मनादी रसूल ने ये निदा दी है उसके बाद शाबान का रोजा मुझसे कजा नहीं हुआ। सलावत भेजे मोहम्मद आले मोहम्मद पर। कहाँ हैं मौलाए कायनात के पैरोकार, कहाँ हैं अमीरुल मोमिनीन के पैरोकार? पैरोकार से मुराद उनकी इत्तिबा करने वाला है, पैरोकार से मुराद वो नहीं है जो कहे कि हमें रोजे रखने की क्या जरूरत, रोजा वो रखे जिसे खाने को ना मिले, जो रमजान के वाजिब रोजे भी छोड़ देता है। पैरोकार उसे कहते हैं जो तासी में, जो मोहब्बत में ऐसा हो जाए, ऐसा दीवाना हो जाए, ऐसा दीवाना हो जाए कि हसन नसरुल्लाह बन जाए और दुनिया की सुपर पावर, दुनिया की अस खुद सुपर पावर था। धमके दी 6 घंटे, क्या कहा था? 6 घंटे में खत्म, लबनान हमारा होगा। तो हुब्बे अमीरुल मोमिनीन में 36 दिन रातों को नमाज है शब और इबादत गुजारी के साथ गुजारने वाला, और दिन में रोजा रखकर सो जाने वाला नहीं, रोजा रख के सो जाते हैं। हसन नसरुल्लाह मददुल्लाह अली 36 दिन
कंटिन्यू दिन भर रोजे से रहते थे, रात भर तमाम शब कायमुल्लैल सारी रात इबादत इलाही में, और दुश्मन ने 36 दिन के बाद अपने मुंह पर स्याही मलवा कर कहा कि समझ में नहीं आया हसन नसरुल्लाह एक है या हसन नसरुल्लाह हजारों हैं। कहा क्या मतलब? कहा कि हर बॉर्डर पे फ्रंट पर हसन नसरुल्लाह होता था। सलावात भेजे मोहम्मद वाले मोहम्मद पर, हर बॉर्डर पे फ्रंट पर जहाँ जहाँ हम हमला करने जाते थे वहाँ हसन नसरुल्लाह होता था। और हसन नसरुल्लाह इस वक्त एक माजरत शायद सैयद की शान में बिसाफी ना हो जाए, लफ्ज़ समझाने के लिए कह रहा हूँ, जैसे कुरान में बहुत से लफ्ज़ समझाने के लिए, एक छलावे की हैसियत रखता है सैयद। तो वो अभी इधर थे अभी उधर थे, नहीं छलावा गलत कह दिया, अल्लामा इकबाल के एक मिसरे को कह दूँ इधर डूबे उधर निकले, उधर डूबे उधर निकले। एक सलावात और भेजे मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। तो अब जो मौलाए कायनात अलैहिस्सलाम की तासी और पैरवी और उनका मुहिब होने का दावेदार है, वो मेरे अली के इस जुमले को सुने कि जब से मैं अली ने ये सदा सुनी, अली पहले से जानते थे हम तक बताने के लिए पहुंचाने के लिए जुमला का, जब से मैंने मना दिए नबी, बड़ी गहराई है, जब से मैंने मना दिए नबी, जब से मैंने नबी की जानिब से ऐलान करने वाले का ऐलान सुना, तो वो जब कब थी हमें क्या मालूम, हम तो सही अकल रखते हैं, हम तो यही समझेंगे कि मदीने में। जब से मैंने शाबान, मैं अली इब्न अबी तालिब ने शाबान का कोई रोज़ा तर्क नहीं किया, रोज़ा मुझसे कज़ा नहीं, और जब तक ज़िंदगी का चराग गुल नहीं हो जाता ये रोज़ा मुझसे तर्क ना होगा। इबारत को तेज़ी से पढ़ दूँ, तशरीह इंशाल्लाह फिर कभी मौका मिलेगा, टाइम वक्त पूरा हो जाए तो आप इशारा कर दीजिएगा। नीस फरमाया शाबान और रमज़ान दो महीनों के रोज़े, दूसरी फजीलत, शाबान और रमज़ान इन दोनों महीनों के रोज़े तौबा और बख्शिश का मूजिब है। तौबा और बख्शिश, शाबान और रमज़ान। रमज़ान के तीन हिस्से किए, पहले 10 दिन, दूसरे 10 दिन, तीसरे 10 दिन रहमत का, मगफरत का और बख्शिश का कि दहाई रखी 10 दिन। अल्लाह के अली ने फरमाया कि माह शाबान और माह रमज़ान तौबा और बख्शिश, यानी शाबान में तौबा कर ली जाए ताकि रमज़ान में बख्शिश का अहल हो जाए। नहीं पहुँचे इसी गहराई को, नहीं पहुँचे। शाबान में तौबा करें, कितना अच्छा जुमला है। गुज़श्ता माह माह रजब के लिए भी था कि मोमिन इस एक महीने में कम से कम एक मरतबा अस्तग़फिरुल्लाह व असअलुहु तौबा पढ़ता है, दोहराता है 1000 मरतबा। क्या कहता है इस महीने में 1000 मरतबा? कहता है अस्तग़फिरुल्लाह व असअलुहु तौबा। इस माह शाबान में क्या है? अस्तग़फिरुल्लाह अल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूमुर रहमानुर रहीम ज़ुल जलाल वल इकराम व अतूबु इलैह। अस्तग़फिरुल्लाह व असअलुहु तौबा माह रजब। अस्तग़फिरुल्लाह अल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूमुर रहमानुर रहीम ज़ुल जलाल वल इकराम व अतूबु इलैह माह शाबान से मुख़्तस। किसी भी दिन, किसी भी महीने, किसी भी लहजे, किसी मकाम पर पढ़िए, शाबान के लिए मुख्तस है तौबा। अतूबु इलैही, मैं तौबा करता हूँ अल्लाह की बात। मौला कहना ने फरमाया शाबान और रमज़ान तौबा और मगफरत, यानी शाबान में तौबा और रमज़ान में बख्शिश। इस्माइल इब्न अब्दुल खालिक, अब सफ़वान जमाल की रही तशरीह नहीं करता, आगे बढ़ जाते हैं। रिवायत है कि मैं हज़रत इमाम सादिक आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाजिर था जबकि रोज़े शाबान का जिक्र हुआ। उस वक्त हज़रत अलैहिस्सलाम ने फरमाया माह शाबान के रोज़े रखने की बहुत ज़्यादा फजीलत है। क्या फजीलत है माह शाबान की? क्या फजीलत है माह शाबान की? मेरे झड़े इमाम फरमा रहे हैं माह शाबान में रोज़े रखने की बहुत ज़्यादा फजीलत है, हत्ता के पता नहीं इस हदीस को मैं यहाँ पर पढ़ूँ तो मुमकिन है इन 50-60 अफराद में, 25-30 अफराद में कोई एक ना समझ पाए और कहीं और चला जाए। इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया माह शाबान में रोज़े रखने की बहुत ज़्यादा फजीलत है, हत्ता के खून नाहक बहाने वाले को भी इन रोज़ों से फ़ायदा पहुँच सकता है। हाय हाय, बहुत सख्त हदीस, बहुत सख्त हदीस। एक शख्स ने नाहक कत्ल किया हो वो भी रमज़ान में रोज़े रखे तो मेरे छठे इमाम ने फरमाया कि उससे फ़ायदा पहुंचा सकते हैं। लेकिन एक चीज़ ज़हन में रखिएगा, एक चीज़ ज़हन में रखिएगा,
जो शख्स अपने इख्तियार से मासियत इलाही कर लेता है उसे बहुत सारी चीज़ों की तौफीक ही नहीं मिलती। जो शख्स अपने इख्तियार से बहुत सारे काम कर जाता है उसे बहुत सारी नेकियों की तौफीक ही नहीं मिलती। यजीद का वाक़या याद है, मलऊन का, क्या करूँ, मौजू में आ रहा है। रिवायत कह रही है कि मदीने आया 64 हिजरी से पहले, 63 में आया, जब खाने काबा पर अंगारे बरसा चुका, खाने काबा के गिलाफ को जला चुका, लूट मार कर चुका। उसके बाद आया इमाम खिदमत में, कहा कि मौला क्या मेरी बख्शिश हो सकती है। यजीद मलऊन इमाम, मौला मेरी बख्शिश हो सकती है? आपने फरमाया हाँ, अगर इन आमाल को करे तो तेरी बख्शिश हो जाए। कुछ अमल बताएं। यजीद तफान हो गया। साहब ने कहा मौला अपने बाबा, अपने भाई, अपने चचा के कातिल को, अपनी फुफियों पर इतना जुल्म जिनके लिए आप मुसलसल गिरा कर रहे हैं, उसको बख्शिश का रास्ता बता दिया। आपने फरमाया हम इमाम वक्त हैं, हमारा काम है हक पहुंचाना। ये अल्लाह की मर्जी है कि वो ना हक को तौफीक ही नहीं देता कि वो कोई नेक अमल कर ले। सलावात भेजे मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। बात पहुंची, बात पहुंची कि माह शाबान के रोज़े रखने की बहुत ज़्यादा फजीलत है, हत्ता अगर किसी ने ना हक कत्ल भी किया हो और वो माह रमज़ान में रोज़े रखे, तौबा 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 रोज़े रख ले तो उसे उस तौबा की तौफीक मिल गई, यानी बख्शा गया। खून नाहक कत्ल अमद है, खून नाहक करने वाले को भी फायदा पहुंचा सकता है और वो बख्शा जा सकता है। माह शाबान के फजाइल, अब सिर्फ फजाइल अगर बयान करते रहे तो हम खाली फजाइल से करेंगे, उन्होंने कुछ बताया ही नहीं, जो आए उन्होंने किताब उठाई उसमें इबारत पढ़ी चले गए, कुछ तो बताइए जो हम करें ताकि इन फजाइल की तरफ बढ़ें। देखिए अक्सर वाजिब मुस्तहब की तरफ ले जाते हैं और अक्सर मुस्तहब वाजिब पर पाबंद कर देता है। जब हम मुस्तहब के लिए फर्श अज़ा पर आते हैं ना, मजलिस अज़ा मजलिस अज़ा मजलिस अज़ा, कहते हैं कि नहीं अंदर जाकर बैठेंगे कि वहाँ बैठना मुस्तहब है। मजलिस अज़ा के फर्श पर बैठना मुस्तहब और उसका इस्तेहबाब भी, अल्लाहु अकबर। मैं आकर मजलिस अज़ा में बैठ जाता हूँ तो मेरे लिए मलाइका इस्तग़फ़ार करते हैं, कौले नबी है मेरे लिए, आपके लिए, आपके लिए, आपके लिए, आपके लिए, जो भी आता है फर्श अज़ा पर, जो बैठ जाता है अल्लाह के नबी ने कहा वो जो ज़मीन वाले अपनी महाफिल में हमारा जिक्र करेंगे, फिर महाफिल में महाफिल वफ़ी जमा मिन शियातिना व मुहिब्बीना, तो मेरे लिए मलाइका। तो जब मैं सोचता हूँ कि हाँ मेरे लिए मलाइका जिक्र पंजतन में इस्तग़फ़ार कर रहे हैं, तो अगर मैं जिक्र पंजतन और जिक्र इलाही साथ लेकर चलूँ तो मेरे लिए कौन कौन इस्तग़फ़ार करेगा। ये तलब बढ़ गई, तलब बढ़ गई, ये क्या हुई अंदर से। फिर हम सोचते हैं कि नहीं अगर हम बैठ गए तो तमाम मलाइका तो इस्तग़फ़ार कर रहे हैं, मुमकिन है उनमें मलाइका मुसव्विमीन भी हों, जिब्राइल मिकाइल इज़राइल इसराफील, और फिर बात जो है वो बढ़ती चली जाती है। कहाँ वो अजीम फ़र्द जो ये सोच कर हर नमाज के बाद ज़्यारत ज़रूर पड़ता है, जिसे मालूम है, मालूम करने से मालूम होता है, ये सोच कर ज़्यारत ज़रूर पढ़ता है हर मजलिस के बाद, हर नमाज के बाद। इंतजार नहीं करता कि वह माइक पर होगी कब कोई पढ़ेगा, वो खुद से खड़ा होता है, अस्सलामु अलैका या अबा अब्दुल्ला, ये जानते हुए कि फितरस ने बालों पर वापस मिलने के बाद तीन वादे किए, जिसमें एक वादा ये था ऐ अल्लाह दुनिया के किसी खित्ते में किसी लहजे किसी वक्त कोई भी मेरे हुसैन को सलाम करेगा, मैं फितरस उसका सलाम खिदमत इमाम हुसैन में पहुँचाऊँगा। इससे और तड़प बढ़ जाती है कि ये मुस्तहब अमल कर रहा था मैं अस्सलामु अलैकुम, अच्छा फितरस पहुंचाते हैं तो मैं वहाँ ज़रिए पे जाकर क्यों ना कहूँ कि फितरस ने ये भी तो कहा है कि जो आ जाएगा ज़रिए तक पहुंच जाएगा, करबलाए मौला में तेरे हुसैन की कब्र अक़दस तक, ए अल्लाह मुझे इजाज़त दे मैं उसका हाथ पकड़ के कब्र अक़दस से ज़रिए अक़दस से इमाम हुसैन से मस करूँगा। बात पहुँच रही है, बात पहुँच रही है। माह शाबान की फजाइल में से एक फजीलत यह है कि तीन शाबान अल्लाह करबला मुअल्ला में नसीब करे। वहाँ ये शेर समझ में आता है कि मजलूम करबला की विलादत का रोज है, इतना हंसो के आंख से आंसू निकल पड़े। करबला मुअल्ला में जब इंसान अल्लाहुम्मा रज़ुकना फिद दुनिया ज़ियारत हुसैन, करबला मुअल्ला में जब इंसान तीन शाबान को होता है तो बस अल्लाह नसीब करे कि आप तमाम वहाँ पर हों। इलाही आमीन के करबला करबला है।
चंद एक आमाल के जिसमें से मुश्तरक आमाल भी हैं और मुख्तस आमाल भी हैं। हर रोज 70 मरतबा कहे, वही जो माह रजब में 1000 मरतबा कहा था, यहाँ हर रोज 70 मरतबा कहे। 70 दहम 700, अब 70 को 3 से 7 या 21, 2100 मरतबा वो जुमला जो माह रजब में कहा था अस्तग़फिरुल्लाह व अस्अलुहु तौबा, वो इस माह शाबान में रोजाना 70 मरतबा कहना है। रजब में 1000 मरतबा कहना था, इसमें 2100 मरतबा कहना है। और उसके बाद अस्तग़फिरुल्लाह अल्लज़ी ला इलाहा इल्लहू अर्रहमानुर रहीम हय्युल क़य्यूम व अतूबु अर्रहमानुर रहीम ज़ुल जलाली वल इक्रामी व अतूबु इलैह। बाज़ रिवायत में अल्हय्युल क़य्यूम के अल्फाज़ अर्रहमानुर रहीम से कबल जिक्र हुए, आगे और पीछे हो गए बाज़ रिवायत में। इस महीने के फजाइल में से एक फजीलत यह है कि इस महीने में 70 मरतबा इस्तग़फार करना गोया दूसरे महीनों में 70,000 मरतबा इस्तग़फार करने के बराबर है। सोचा है, अगर खाली ज़बानी इस्तग़फार करें अस्तग़फिरुल्लाह व अस्अलुहु तौबा, अस्तग़फिरुल्लाह व अस्अलुहु तौबा, अस्तग़फिरुल्लाह व अस्अलुहु तौबा, अस्तग़फिरुल्लाह व अस्अलुहु तौबा, रात को 12:01 पर शुरू कीजिए, सारा दिन गुजर जाएगा, फिर रात 12:01 रह जाएगा, 70,000 मरतबा ज़बान से भी अदा नहीं हो सकता। कितना अजीम है माह शाबान के, सिर्फ 70 मरतबा कहें अस्तग़फिरुल्लाह व अस्अलुहु तौबा, अस्तग़फिरुल्लाह। अल्लाह का वादा है वो 70,000 मरतबा इस्तग़फार शुमार करता है। यहाँ तो सलावात भेज दें मोहम्मद आले मोहम्मद पर, फजाइल हैं अमल के साथ, सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। बहुत अजीम चीज़, बहुत अजीम चीज़ माह शाबान, अल्लाह के नबी का महीना, अल्लाह के नबी की मेहमानी का महीना, रहमत इलाही के हर लहजा नुजूल का महीना। फरमाया इस महीने में सदका करो, सदका दो। सदक़े की मुख्तलिफ तशरीहात हैं, सदका मुख्तलिफ तरीक़ों से दिया जाए। वो जिससे पिछले 2 महीने से नहीं मिले, चचा मामू ताया भांजा भांजी फूफी अम्मा, वो जिस रिश्तेदार से पिछले 2-3-4-6 महीने से नहीं मिले, एक फ़ोन कर लें, अस्सलामुअलैकुम कैसे मिजाज हैं, बेहतरीन सदका है। और इस सदक़े की इस माह मुबारक शाबान में फजीलत, सदका करो अगरचे वो निसफ खुरमा ही क्यों ना हो, आधी खजूर, या नहीं है पाकिस्तान में नहीं है, किसी से अच्छे तरीके से मिल लेना। ऐसी नमाज का मेरे नज़दीक कोई फ़ायदा नहीं कि जिसमें दिल में कदूरत भरी भी हो साहिबान ईमान के लिए, मोमिनीन के लिए, और हम अल्लाह के सामने खड़े होकर कह रहे हो इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, अंदर बुग्ज भरा हो, जाहिर पाक साफ करके खड़े हो गए, क्या फ़ायदा, वो अल्लाह जाहिर नहीं देख रहा है, वो तो अंदर देख रहा है। बात पहुँची, वो अल्लाह तो अंदर, दरवाजे पर ही पैर झाड़ दिए जाएँ, परवरदिगार हर एक का बुग्ज़ व कीना व हसद निकाले, चाहे हसद निकाले चाहे बाहर निकल के दोबारा भर लें, अल्लाह को धोखा कोई नहीं दे सकता। लेकिन दरवाजे पर ही, दरवाजे पर, अल्लाह मैंने सबका बुग्ज़ व हसद व कीना निकाला, मैंने माफ़ किया तेरी राह में, इसलिए कि मैं जा रहा हूँ अब अपने मौलाए कायनात की तासी में तेरी बारगाह में तेरी नमाज पढ़ने, मैं यहाँ किसी का कुछ नहीं लेकर जा रहा। उस दिन की नमाज, उस वक्त की नमाज में देखिए कितना मज़ा आता है। ये सदका किया आपने, अल्लाह अलैहि सलाम ने फरमाया कि इस माह मुबारक शाबान में सदका करे अगरचे वो आधी खजूरी क्यों ना हो। जानते हैं इसका नतीजा क्या है, अल्लाह अलैहि सलाम फरमाते हैं इससे, इस सदका करने से खुदा उसके जिस्म पर जहन्नम की आग हराम कर देता है। कौन है जो अपने इख्तियार से, अपनी मर्जी से, अपने आप को जानता हुआ अपने लिए एक ये राह पैदा करे कि अपने जिस्म पर हमेशा के लिए जहन्नम की आग हराम कर ले। तौबा का माना ये नहीं है कि अभी किया माफ़ी मांगी फिर कर लिया, तौबा का माना ये है कि एक दफ़ा थूक दिया तो थूक दिया, तौबा का माना ये है कि एक दफ़ा छोड़ दिया तो छोड़ दिया, तौबा का माना ये है कि एक दफ़ा मुँह मोड़ लिया तो मुँह, अपने आप को जहन्नम की आग से बचाने का बेहतरीन अमल माह मुबारक शाबान के फजाइल में से एक फजीलत, सदका दो। सदके की मुख्तलिफ नौइयतें हैं, मुख्तलिफ किस्में हैं, सदका दिया जाए। हजरत इमाम साजिद आले मोहम्मद इमाम जाफर सादिक اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم
से माह रजब के रोज़े के बारे में पूछा तो आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि तुम शाबान के रोज़े से क्यों गाफिल हो। सवाल किया था माह रजब के रोज़े के लिए, आपने फरमाया तुम शाबान के रोज़े से क्यों गाफिल हो। सवाल किया फर्जंद नबी फरमाइए माह रजब के रोज़े की फजीलत, आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि तुम शाबान के रोज़े से क्यों गाफिल हो। रावी ने अर्ज़ की फर्जंद नबी शाबान के एक रोज़े का सवाब किस कदर है। फरमाया कसम बखुदा, मासूम अल्लाह की कसम खा रहे इमाम मासूम, कसम बखुदा इसका अजर व सवाब बहिश्त है। दुनिया में रहते मलाइकुल अमीरुल मोमिनीन हजरत कर्रार अली इब्न अबी तालिब अलैहि सल्लतु वस्सलाम नहजुल बलागा में फरमा रहे हैं, किसी ने अगर कहा 131वां खुतबा 131वां कलिमा क़िसार नहजुल बलागा तीन हिस्सों में क़सीम है। सबसे पहले इरशादात हैं, फिर मकतूबात हैं जिसमें वसीयत है इमाम की, जो आपने फ़र्क़ अक़दस पे ज़रबत लगने के बाद वसीयत की, हम तमाम को याद किया, हम तमाम को, मुझे याद किया, आपको आपको आप एक एक को याद किया उस वसीयत में। इरशादात खुतबात उसके बाद कलिमात क़िसार छोटे छोटे जुमलों में पूरी पूरी तारीख। 131वें नंबर पे मौला का कौल है, किसी ने अगर कहा मौला दुनिया बुरी है, आपने वैस फरमाया अय्युहद्दामु लिद्दुनिया, ऐ दुनिया के मुखालिफ, दुनिया की मजम्मत करने वाले, तुम दुनिया की शिकायत करो तो तुम्हें हक है, या दुनिया तुम्हारी शिकायत करे तो उसे हक है। नहीं समझे, तुम्हें हक नहीं है कि तुम इस दुनिया की शिकायत करो, उससे हक है कि वो तुम्हारी शिकायत करे। उसने अपना सब कुछ खोल कर बयान कर दिया, तुम फिर भी उससे धोखे खा रहे हो, तो गलती तुम्हारी है उसकी नहीं। ज़िमनन इसमें आगे जब चले तो एक जुमला कहा तुम्हें क्या मालूम दुनिया क्या है, दुनिया मोमिन के लिए अल्लाह से तिजारत करने का मकाम है, तिजारत गाह मोमिन है। जानते हो मोमिन दुनिया में रहते हुए अल्लाह से तिजारत करता है, नफे में जन्नत पाता है। आज इस हदीस को पढ़ने के बाद फिर वो जुमला ताज़ा हुआ कि मोमिन दुनिया में कैसे जन्नत पा सकता है, माह शाबान में एक रोज़ा रख कर अल्लाह के नबी की खातिर और अल्लाह की कुर्बत के लिए। जन्नत चाहिए, बहलूल बनना है, बहलूल बनना आसान नहीं है, मगर कितना अजीम है वो फर्ज जो, जैसे मैंने इब्तिदा में कहा कि वो मुत्तसिल हो जाए मुस्तनद अहदीस से, मुत्तसिल हो जाए उन कुतुब से कि जिसमें मुस्तनद अहदीस है, फिर उनको समझे, पढ़े और फिर समझे। ऐसा ना हो कि नहीं बस जो अपनी समझ में आया उसको कौले मासूम से उन्होंने नकल कर दिया। नहीं, कोई बहलूल बनना चाहता है यानी जन्नत का मालिक दुनिया में अपनी सांस लेती हुई जिंदगी में, इस इख्तियारी जिंदगी में कोई जन्नत का मालिक बनना चाहता है, मेरे इमाम ने कसम खाकर कहा कसम बखुदा माह शाबान में रोजे का अजर व सवाब बहिश्त है, जन्नत है। उसने अर्ज किया फरमाया नबी इस माह का बेहतरीन अमल क्या है, अभी तक रोजा रोजा हो रहा था, बेहतरीन अमल क्या है। फरमाया सदका व इस्तिगफार, इस माह मुबारक शाबान में सदका बेहतरीन अमल है, इस्तिगफार बेहतरीन अमल। सदके से मुराद ये नहीं है कि 10 रुपए जो कमाए थे उसमें से आपने 10 के 10 राय खुदा दे दिए किसी अहल नाहल किसी को। सदके का मतलब ये नहीं है कि खाना खा रहे थे दूसरे को बुलाकर बैठा लिया तुम भी खाना खा लो सदका किया, नहीं साहब वो उसका नसीब था वो आकर बैठा। सदका तो इसे कहते हैं कि अपने इख्तियार से आगे बढ़ के जिस चीज़ को दिल ना चाह रहा हो उसे कर ले, एक एक अपनी जात के लिए एक वसीयत एक नसीहत, जिससे पिछले 3-4, 6-8 महीने से साल 2 साल से 3 साल से नहीं मिले ना, कि हम जाते हैं तो वो सलाम का जवाब नहीं देते, या हम जाते हैं तो हम इग्नोर करते हैं, या अरे उनसे क्या मिलना उनकी तो बस। राह खुदा सदका दीजिए, जाकर उससे बोलो मोबाइल के जरिए ही रब्ता कर लीजिए बहुत आसानी से, कैसे मिजाज हैं खैरियत है बस याद आई थी हमने कहा आपसे, जब वो राज़ी हो गए कि अच्छा तो बहुत अच्छा कि हम तो खुद चाह रहे थे बात करें लेकिन मौका नहीं मिल रहा था, कुछ उधर से कुछ इधर से, जब देखा राज़ी हो गए तो कहें कि हमने मफातिह जिनान में माह शाबान की फजीलत में कि ये सुना था कि सदका करो, तो हमने सदकतन अपनी तरफ से एक नेक अमल, सदक़े से मुराद वो नहीं है कि सदका नहीं, वो सदका वाजिब है जिससे कराहियत आती है, हमने उसमें यह हदीस पढ़ी थी दिल ने यह कहा हम आपसे मिल बैठे, जन्नत के मालिक बनते हैं जन्नत के। सलावात भेजें मोहम्मद वाले मोहम्मद पर।
صدقے کا کیا ثواب ہے؟ فرمایا جو شخص ماہ شعبان میں صدقہ کرے بس خدا اس صدقے میں اس طرح اضافہ کرتا رہے گا جیسے تم لوگ اونٹنی کے بچے کو پال کر عظیم الجثہ اونٹ بنا دیتے ہو. اونٹنی کا بچہ اتنا سا ہوتا ہے, جب اونٹ ہو جاتا ہے تو کتنا قد بلند اور کیسا زبردست ہوتا ہے, عظیم الجثہ اونٹ بنا دیتے ہو. سارا وقت مکمل ہو جائے تو مجھے بتا دیجیے گا, کتاب سامنے ہو تو پھر مجھے وقت کی پرواہ, اور آپ ہی لوگ بتا دیں, وہ تو مصروف ہیں. وقت زیادہ ہو جائے یا اگنے لگے تو مجھے بتا دیجیے گا, میں بحث کو تمام کروں. صلوات بھیجے محمد و آل محمد پر. ہاں اگر ایسی ہلکی صلوات ہوگی تو اس کا مطلب یہ کہ وقت تمام ہو گیا. اللہم صل علی محمد و آل محمد عجل فرجہم. بس ایک آخری حدیث اور پڑھ دوں کہ پروردگار مجھے بھی اور میری آل اولاد کو بھی اور میرے متعلقین کو بھی اور آپ میرے بزرگوں کو, میرے نور چشم جوانوں کو اور میرے ہم سنوں کو اور میرے ساتھیوں کو یہ توفیق دے کہ ہم اس ماہ شعبان میں کر رہے ہیں, سب کر رہے ہیں. جانتا ہوں کہ پاک والدین کی پاک آغوش میں پاک ترین فرشوں پر کتنی اچھی ہوا ہے, خدا کی قسم, جو میرے غازی علمدار کے علم کے پھریرے سے مس ہو کر آ کر ہماری ناک کے ذریعے ہمارے قلب و جگر تک پہنچ رہی ہے. اس سے بڑی فضیلت ماہ شعبان میں کیا ملے گی ہمیں کہ ہم یہاں بیٹھ کر کھلی فضا جو وہاں سے, دیکھیے کیسے پھریرا غازی علمدار کا, ہاں اس میں یہ ہمیں مل رہا ہے. ایک حدیث اور دہرا دوں اپنی ذات کے لیے. شعبان کی ہر جمعرات کو 2 رکعت نماز پڑھے کہ ہر رکعت میں سورہ حمد کے بعد 100 مرتبہ سورہ اخلاص, 40 مرتبہ سورہ اخلاص 3 سے 3.5 منٹ میں تمام ہوتی ہے. تو 100 مرتبہ سورہ اخلاص کتنی دیر میں تمام ہونا چاہیے؟ 7 اور 2.5 9.5 منٹ میں تمام ہو جانا چاہیے. 100 مرتبہ سورہ اخلاص 9 منٹ. تو اگر ہم بارگاہ الہی میں کھڑے ہو کے بسم اللہ الرحمن الرحیم قل ھو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد پڑھتے رہیں گے تو کچھ جائے گا نہیں آئے گا. اگر ہمیں یہ معلوم ہو جائے کہ صاحب آج کے درس کے بعد, آج کی مجلس کے بعد, آج کی نماز کے بعد دروازے پر ایک صاحب ادھر کھڑے ہیں, وہ ہر ایک کو 100-100 روپے دے رہے ہیں تو کیسی بھری رہے مسجد. لیکن اب جب یہ معلوم ہو گیا کہ نہیں, ماہ شعبان میں ایک صدقہ دے دینے سے یہ سب کچھ ملتا ہے, ہم جنت کے مالک بن جاتے ہیں, تو اب کیسا خوش ہو گیا دل. پھر جب اگر یہ معلوم ہو جائے کہ یہ ہر جمعرات کو 2 رکعت نماز میں سورہ حمد کے بعد, ہر رکعت میں سورہ حمد کے بعد 100-100 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنا ہے اور اس کے بعد 100 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے تاکہ خدا کیوں کرے, میری مرضی نہیں ہے, میرا کام تو یہ ہے شب جمعہ حکم امام پر 2 رکعت نماز پڑھنا جس میں 100-100 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنا, تاکہ تو اس کا نتیجہ کیا ہوگا؟ اس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ خدا دین و دنیا میں اس کی ہر نیک حاجت پوری کر لے گا, ہر نیک حاجت تشریح نہیں کر سکتا وقت تمام. اور اگر ان نیک حاجات میں ہر ایک کی ایک حاجت یہ ہے, سب کے دل میں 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 ہے اور میرے سامنے ضرور ظاہر موجود ہے, دل میں یہ نیک حاجت تو ہے کہ مالک کربلا میں مقتل امام حسین علیہ السلام پر بیٹھ کر شب جمعہ زہرا کو ان کے لال کفن سے, کون نہیں چاہتا وہاں ماتمداری, کون نہیں چاہتا وہاں پر نوحہ پڑھنے, جس کو نہیں بھی آتا وہ بھی کہتا ہے میں مقتل امام حسین کے قریب بیٹھ کر اس طرف دیکھوں تلے زینب یا جناب ثانیہ زہرا کو پرسا دوں, اس طرف دیکھوں تو جناب زہرا نظر آئیں کہ جو شب عاشور صبح عاشور تک بالوں سے کربل کی زمین جھاڑتی رہیں اور میں وہاں بیٹھ کر حسین کی ماں اور حسین کی بہن کو پرسا دے سکوں. عمل کیجئے, فضیلت یہ ہے. الحمدللہ الذي جعلنا من المتمسكين بولاية امر المؤمنين وامام المتقين علي بن ابي طالب. مالک تیرا احسان ہے اللہ, تیرا احسان ہے, تو نے عالم ارواح سے ولایت علی کی چاشنی سے ہمارے قلوب کو معطر رکھا ہے. پروردگار اس ولایت کو, اپنے آخری نبی کی رسالت کو اور اپنی الوہیت کو تا دم مرگ اور اس کے بعد عالم برزخ اور روز قیامت اور اس کے بعد ابدالآباد ہمارے پاس باقی فرما. الہ تجھے واسطے ہے تیری عظمتوں کا, تیری برکتوں کا, تیری رحمتوں کا. یہ مومنین کا وقت جو اس فضائل ماہ رمضان کے وقت میں گزرا ہے, پروردگار اس وقت کو اپنی بہترین عبادت میں شمار فرما.
मालिक तूने हमें ये मौका दिया कि हम तेरी बारगाह में इस वक्त को दोहरा दें, इस वक्त को रख दें, इस वक्त में तेरी बातें करने पर परवरदिगार हमें ये औकात माह शाबान के आइंदा दिनों में, माह रमज़ान के दिनों में और आइंदा सालों में इन बुज़ुर्गों, इन सफ़ेद रीशों, इन नौजवानों, इन जवानों के साए में और इन मुहिब्बीन और मुखलिसीन के साए में इस अजीम तरीन अलम मुबारक के अजीम तरीन फरहरे की हवा के दरमियान बैठ कर दोहराने और गुजारने की तौफीक अता फरमा। जो वालिदैन हयात हैं उनकी उम्र तुलानी फरमा, उनको किसी का मोहताज न फरमा। जो दुनिया से ज़ाहिरन जुदा हो गए उनके दर्जात बुलंद फरमा। जवारे मासूमीन में जगह अता फरमा। जो मोमिनीन कैद में है दुनिया के किसी भी खत्ते में, बहुत बुरे हालात हैं बहरीन के, बहुत मुश्किल है बहरीन में, बहुत से शिया यहाँ कराची से, बहुत से अफराद ये कहकर फौज में भर्ती करके ले जाए गए हैं कि एक शिया मारो लाख रुपया मिलेगा, यहाँ तक की बात हुई है। अफराद ले जाए गए और वहाँ जी भर के शियों को अजाखानों में जला दिया गया है। शियों को मसाजिद में नमाज पढ़ते हुए बिल्कुल वही हाल जो इस कराची में मुख्तलिफ मसाजिद में रहा कि वहाँ बम ब्लास्ट में जल गए हमारे सादात, जल गए हमारे मोमिनीन। कैसा तड़पता होगा कल्ब जनाब मासूम कौनैन, अब तक उनकी सदा गूंजती होगी सुब्बत अलैया मसाइबुल्लवन्नहा सुब्बत अलैया मिसरना लयालिया। मालिक एक एक मोमिन की जान माल इज्जत और आबरू की महाफिजत फरमा। मोहम्मद वाली मोहम्मद अलैहिस्सलाम और उनके मानने वालों का जो कोई किसी भी मकाम पर किसी भी उनवान से दुश्मन है उन तमाम दुश्मनों को नीस्त नाबूद फरमा। इस मकाम मुकद्दस से हमारे मुखलिसान सलाम वालिदैन की खिदमत में खिदमत चारदम आसमीन हुसन खिदमत साहिब अल अम्र में इबलाग फरमा। वक्त के वारिस के ज़ुहूर में ताजील फरमा। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नक अंतस समीउल अलीम बिरहमतिक या अरहमर राहिमीन। सलावात अला मुहम्मद व आलिह اللهم كن وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه فيها في كل ساعة وليا حافظا قائدا ناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيه